मेरा नाम डॉक्टर नगेंद्र यादव है। आज मैं आपको बताऊंगा तोते के छोटे बच्चों की देखभाल कैसे करती है, क्योंकि आजकल जो है इस टाइम जो सीज़न चल रहा है ब्रीडिंग का सीज़न है। इस टाइम जो मेरे पास मैक्सिमम नंबर ऑफ केसेस आ रहे हैं, छोटे बच्चे पैरट्स के जो है लोग लेके आ रहे हैं, और उनमें किस तरह के सिम्टम्स आते हैं, मोस्टली क्या क्या दिक्कत हो सकती है, वो मैं आपको एक एक करके बताऊँगा। यदि आपका कोई छोटा बच्चा बीमार हो गया है, उसको क्या खाना देना चाहिए और आप उसको कैसे केयर करोगे। सबसे पहले छोटे बच्चे का चुनाव आपने कैसे करना। आप जब भी कभी कहाँ कोई छोटा बच्चा आप लेने जा रहे हो, तो छोटे बच्चे की आप क्या एक्टिविटीज़ देखोगे। छोटे बच्चे की अलर्टनेस देखेंगे, उसकी फिजिकल एक्टिविटीज़ देखेंगे, उसका जो बीक का कलर, उसका बॉडी का कलर, फैदर्स की शाइनिंग कैसी है, कोई फैदर्स के अंदर कोई स्किन इन्फेक्शन तो नहीं है, फैदर्स के अंदर कोई एक्टोपैरासाइट्स तो नहीं है। इस तरह से बच्चे को आप चेक करके आप उसका चुनाव कर सकते हैं। जब भी आप कोई छोटा बच्चा आप लेके आते हैं, तो छोटे बच्चे में क्या है, जब वो माँ बाप से दूर होता है, माँ बाप से दूर होने पे क्या है, बच्चे का इम्यूनिटी लेवल एकदम से डाउन जाता है, और इम्यूनिटी लेवल डाउन जाने की वजह से बच्चे का जो है बीमार होने के चांसेस सबसे ज़्यादा रहते हैं। दूसरा, फीडिंग, यानी जैसे ही माँ बाप से बच्चा अलग हुआ है और आपने उसको दूसरे फीड्स पे चालू किया, तो बच्चे का क्या है, डाइजेस्टिव सिस्टम सेट नहीं हो पाता है। हम जब भी कोई ओवर फीडिंग कराते हैं, मोस्टली क्या है, हम इंडियन कंडीशंस में क्या है, हैंड फीडिंग फार्मूला छोटे शहरों में अवेलेबल नहीं है। उस कंडीशंस में हम क्या करते हैं, चने की दाल को पानी में भिगो करके सबसे ज़्यादा छोटे बच्चे को पीस को देते हैं। कई जगह मैंने लोगों को देखा है, जानकारी के अभाव में वो जो है आटे को दूध में घोल करके पिलाना शुरू कर देते हैं, जो कि बहुत ही छोटे बच्चे के लिए नुकसानदायक है। उससे आपका बच्चा कभी भी सर्वाइव नहीं करेगा। तो इस तरह की जो एक्टिविटीज़ हैं, प्लीज़ कभी भी खाने में इस तरह की कोई एक्टिविटीज़ ना करें। हम जो चने की दाल खिलाते हैं, चने की दाल जो है अपने आप में कंप्लीट न्यूट्रिएंट्स नहीं है। उसी की रिप्लेसमेंट्स के लिए मार्केट के अंदर जो है हैंड फीडिंग फार्मूला अवेलेबल है। हैंड फीडिंग फार्मूला जो है अपने आप में कंप्लीट डाइट से छोटे बच्चों के लिए, ये न्यूट्री डाइट हैंड फीडिंग फार्मूला, जो इसके काफ़ी रिजल्ट्स जो है काफ़ी अच्छे हैं। मेरे मैक्सिमम नंबर ऑफ जो पेशेंट्स वो इसको यूज़ करते हैं, इसका जो है रिजल्ट है 100% ओके है। आप भी प्रेफर कीजिए कि मार्केट से आप इसको परचेज करके आप अपने छोटे बच्चे को खिलाइए। यदि आपने छोटे बच्चे को हैंड फीडिंग फार्मूला दिया, तो कोशिश कीजिए आप उसी वक्त गीला कपड़ा लेकर के उसके मुंह को और पंख या चेस्ट वाले पोर्शन को साफ कर दें, क्योंकि हैंड फीडिंग फार्मूला जहाँ पे भी आपका गिर जाता है बॉडी के ऊपर, वहाँ पे क्या है, उसके फैदर्स चिपक जाते हैं, और फैदर्स चिपकने से क्या है, वो धीरे धीरे वहाँ से पंख उखड़ना शुरू होता है, जो कि काफ़ी देखने में भद्दे लगते हैं। इसलिए उसी वक्त आप एक कपड़ा गीला करके आप अपने पैर छोटे बच्चे को जो है साफ कर दीजिए। यदि आपका बच्चा छोटा बच्चा सुस्त है, उसमें उल्टी दस्त लगे हुए हैं, तो तुरंत जो है अपने नियरेस्ट वेटरी डॉक्टर से संपर्क करें, और डॉक्टर की सलाह के अनुसार यह है जो दवाइयों का प्रयोग करें। आप अपने छोटे बच्चे को हमेशा 1 से 2 घंटे धूप में अवश्य रखें। धूप क्या है, उसमें नेचुरल विटामिन डी होता है, जो कि बच्चों की बोन्स के लिए, फैदर्स के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है। बच्चे को हमेशा जो है फ्रेश पानी अवेलेबल 24 घंटे होना चाहिए। छोटे बच्चे को जब भी हम हैंड फीडिंग फार्मूला कराते हैं, कोशिश करिए जी, आप नंबर ऑफ बेबीज ज़्यादा हैं तो हर बच्चे के लिए आप जो सेपरेट सिरिंज का यूज़ करें। कि कई बार क्या होता है, जो इन्फेक्शन होने का जो सबसे मेन सोर्स होता है, यदि एक बच्चा बीमार है, एक ठीक है, यदि बीमार बच्चे की सिरिंज को हम सही वाले बच्चे को उसी से फीड करेंगे, तो आपका जो सही वाला बच्चा है वो भी किसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन की चपेट में आ जाता है। इसलिए खाना खिलाते वक्त दोनों के लिए सेपरेट सेपरेट सिरिंज का यूज़ करें। आपने कई बार देखा होगा, छोटे बच्चे में बोन्स की डिफॉर्मिटीज ज़्यादा देखने को मिलती है। उस कंडीशंस में क्या होता है, छोटे बच्चे में कैल्शियम की काफ़ी कमी होती है, तो उस कंडीशन से आप जो छोटे बच्चे का हैंड फीडिंग फार्मूला होता है, उसमें ऑस्टो कैल्शियम जो है लिक्विड फॉर्म में जो है आप उसमें मिक्स कर सकते हैं, ताकि बच्चे में जो कैल्शियम की डिफिशियंसी है आप उसको पूरी कर सकें, और आपके बच्चे की जो बोन्स है वो एकदम हेल्दी बनी रहे। छोटे बच्चे में जुए होने की बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं, इसलिए आप कोशिश कीजिए छोटे बच्चे की साफ़ सफाई का अपने विशेष ध्यान रखना है। यदि आपको लगता है कि उसके शरीर में किसी प्रकार के छोटे छोटे परजीवी हैं, तो मार्केट्स में जो है उसके स्प्रे अवेलेबल हैं, आप उस स्प्रे का प्रयोग कीजिए और उनके जुओं को जो है ख़त्म कीजिए। कई बार क्या होता है, जुओं की वजह से आपका बच्चा जो है ग्रो नहीं कर पाता है, क्योंकि वो इतना इरिटेट हो जाता है, हर वक्त जो है अपने शरीर के में खारिश करता रहता है, उससे जो है उसकी ग्रोथ अफेक्टेड होती है। इसलिए इस तरह के यदि कोई सिम्टम्स है, तो तुरंत आप अपने बच्चे को वेटरनरी डॉक्टर को संपर्क कराएं और उसका निदान करो। छोटे बच्चे का जो मुंह है, आप रेगुलर चेकअप करते हैं। कई बार क्या होता है, छोटे बच्चे के मुंह के अंदर काफ़ी छाले वगैरह हो जाते हैं। छाले होने का एक मेन रीज़न होता है, छोटे बच्चे की डाइट्स में जो है विटामिन बी की कमी हो जाती है। यदि इस तरह की कोई प्रॉब्लम है, तो आप अपने डॉक्टर को दिखाइए और विटामिन डी जो है छोटे बच्चे की डाइट्स में ऐड कीजिए और उसका निदान कीजिए। इस तरह के बच्चों को क्या है, आपको ओरली हैंड फीड कराते रहना पड़ेगा, क्योंकि इस तरह के बच्चे जब माउथ में, मुंह के अंदर जब छाले हो जाते हैं, तो खाना पीना छोड़ देते हैं,
तो आपको खाने पीने का विशेष ध्यान रखें। आज मैंने आपको बताया कि छोटे बच्चे की देखभाल कैसे करनी है। यदि आपने कोई छोटा बच्चा पाला हो और आपको किसी तरह की कोई समस्या आ रही है तो आप मेरे कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।